वे अंदर में सुनाई पड़ता है। गगन बिच घुंघरू बाजे मोरे गोइयाँ कहा गया है कि अंदर में घुंघरू की आवाज़ होती रहती है, अंदर में भंवरे की आवाज़ होती रहती है। शुरू में जो अभ्यास करते हैं उनको इसी तरह का सुनाई पड़ता है और उसके बाद बहुत सारे बाजा सुनाई पड़ने लग जाते हैं, बहुत सारी आवाज़ें मस्तानी सुनाई पड़ने लग जाती हैं। तो वो आप जब सुनोगे तो मस्ती आ जाएगी।